दुई दी गाई ने तुम्ही कोणाला एखाद बेडरूम एवढं बरं आहे कशो पडोड काही माझ्या बोलू घाल तुम्ही तो हो बाहर करने जदाड़े वीडियो ने काटी वालो एक तो अपलोड पीरियड ही है एक ने कार्टर चढ़ी बात में मैं सोचे रे कई सोची का कान कोने कई की ये तो कड़ी पाइप है ले दो काय बाल्टी बाल्टी तो दूध तो पूरा काट दो और लिस्टन गिला छोटू बे कई दिन भाड़ था कि मियां बेन दुनिया में भाड़ तो बेन दुगों पे निशान जल्दी निशान बड़ी ना आ रही हूँ तो कर दे